अभी तक हमें यही पता था कि स्पेस में कोई साउंड ट्रैवल नहीं करती, मतलब आप कोई आवाज़ नहीं सुन सकते क्योंकि कोई मीडियम नहीं है। पर ये बात भी झूठ साबित हो रही है क्योंकि नासा ने एक ट्वीट किया और वहाँ पे उन्होंने ब्लैक होल की आवाज़ को रिकॉर्ड करके सुनाया हम सबको। और आप भी सुनिए, और काफ़ी डरावनी आवाज़ है, मतलब लाइट्स ऑन करके मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो सुनिए।